वालेकुम दोस्तों, हैदर अली रेड वजीर में खुशामदीद करता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। तो दोस्तों आज काफ़ी देर से व्लॉग शुरू किया है, तो बहुत देर हो गई है, दाना भी नहीं डाला। आप भी सोच रहे होंगे कि इतनी देर हो गई अभी तक व्लॉग क्यों नहीं आया। तो दोस्तों चलो जल्दी से चलते हैं अपने तोतों की तरफ, उनको डालते हैं दाना। तो फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं अपनी शेड में, और सबसे पहले इनको दाना डालेंगे और दाना डाल के इनको पानी देंगे। पानी देने के बाद आज मैंने देखा है कि यार बहुत बहुत गंदा हुआ पड़ा है सारा कुछ। कल से बारिश भी हो रही थी और मौसम भी बहुत ठंडा था, तो मैंने इनको ज़रा कवर किया हुआ था। तो इसकी वजह से आप देख सकते हैं कि नीचे दाना वगैरह बिखरा पड़ा है सारे कमरे में। तो अभी हम दाना वगैरह डालते हैं और उसके बाद पानी वगैरह चेंज करेंगे सबका। तो उसके बाद फाइनली हम इनको जो है सफाई करेंगे। चलते हैं अब इनको दाना डालते हैं। फाइनली दोस्तों हमने दाना वगैरह सबको डाल दिया है और हम चले हैं अब सफाई करने। तो मिलते हैं सफाई करने के बाद, और अच्छे से सफाई करते हैं सब केजेस की। और सामने फ्लोर में देखें ना आप, बहुत ज़्यादा दाना हुआ पड़ा है, हर तरफ दाना ही दाना है और कचरा वगैरह है। कल से कुछ हवाएं वगैरह चल रही थी, अंधेरी, और साथ में बारिश भी थी, तो जिसकी वजह से अंदर कचरा हुआ पड़ा और पता नहीं क्या कुछ बिखरा पड़ा है यार। अब चलते हैं सफाई करते हैं, सफाई के बाद मिलते हैं इंशाल्लाह। ओके फाइनली गाइस हमारी सफाई हो चुकी है, सारे कमरे की सफाई हो चुकी है अच्छे से। फ्लोर बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो चुका है, और दाना वगैरह जो है वो भी हमने उनको डाल दिया है, और पानी वगैरह भी डाल दिया है माशाल्लाह साहब। अब खा पी के चुप करके बैठ गए हैं, नहीं तो जब आया था तब इतना बोल रहे थे, इतना शोर कर रहे थे। ये देखिए हमारे जो बर्ड्स हैं, बच्चे जो हैं हमारे बाहर आ चुके हैं अपने बॉक्स में से माशाल्लाह, देख सकते हैं। माँ बाप इनके साथ है बैठा हुआ माशाल्लाह। ये देखिए आप कलर चेक करें माशाल्लाह। ये है असल में रेयर बजीज, जो टॉप ऑफ लिस्ट के दुनिया में टॉप ऑफ लिस्ट के रेयर बजीज है ना, वो ये हैं कलर। तो फाइनली गाइस हमारी सफाई हो चुकी है और एवरीथिंग इज ओके। देख सकते हैं बारिश कितनी प्यारी हो रही है, एकदम सूरज था, इतनी गर्मी थी, और एकदम से माशाल्लाह अल्लाह ताला ने हमारे लिए बादल भेजे, और माशाल्लाह बहुत प्यारी बारिश हो रही है। बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ मैं, और मेरे बर्ड भी अच्छे फील कर रहे हैं माशाल्लाह। आप देख सकते हैं बहुत प्यारी बारिश हो रही है। तो गाइस आज इतनी गर्मी थी, आपको पता है, मैंने जैसे आपको सुबह बताया था, इतनी गर्मी थी, तो टेम्परेचर एकदम से लो लेवल पे आ गया है, और सर्दी भी काफ़ी ज़्यादा होगी बारिश की वजह से मैं। तो गाइस मैंने परिंदों को ढांप दिया है, कवर कर दिया है। जिस तरफ से भी कपड़े लगाने वाले थे सब तरफ से कपड़े लगा दिए हैं और कवर कर दिए हैं। हमारी आज की वीडियो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा, ताकि हमारी न्यू आने वाली वीडियो का लिंक आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो इंशाल्लाह मिलते हैं कल एक और नई वीडियो के साथ। आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।